लोगों को अक्सर मौसम बदलने के साथ साथ खांसी की समस्या हो जाती है। ऐसी परेशानी में अक्सर डॉक्टर के पास नहीं जाते हैं क्योंकि इसके लिए वो घरेलू उपचार का सहारा लेते हैं, जिनसे खांसी और जुकाम जैसी छोटी बीमारियां ठीक हो जाती है। तो आइए हम आपको बताते हैं ऐसी घरेलू उपचार के बारे में। नंबर 1, शहद, नींबू और इलायची का मिश्रण। जब भी किसी को खांसी की समस्या हो तो इसमें आधा चम्मच शहद, एक चुटकी इलायची पाउडर और कुछ बूंदे नींबू का रस डालिए। ऐसी सिरप को दिन में 2 बार सेवन करने से आपको खांसी से काफी राहत मिलेगा। नंबर 2, गर्म पानी का सेवन। खांसी के समय हमेशा जितना हो सके गर्म पानी पिए, इसी से आपको खांसी से काफी राहत मिलेगा। नंबर 4, अदरक, तुलसी और शहद। अदरक का रस में तुलसी और शहद को मिला के सेवन करने से खांसी से काफी हद तक राहत मिलेगा।